आज शाम होती है तो हम रेलवे स्टेशन निकल जाते हैं शाम के समय थोड़ा घूमने टहलने के लिए। बहुत ही मज़ा आ रहा था। ट्रेन और पैसेंजर्स को देख करके बहुत ही आनंद आ रहा था। और ये देखो यहाँ बंदर बैठा है प्लेटफॉर्म के ऊपर। इसके खाने का तरीका देखना, बिल्कुल इंसानों की तरह खा रहा है। इतना सौर मन से देखो, मुंह भी पोंछता, मतलब कितना बुद्धि दिया है, देख के ही मज़ा आ गया। आप लोग भी देखो, कितनी सही जगह बैठा वहाँ खा रहा है।